الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد اسلامي بھائیو موسم کی تبدیلی ہو رہی ہے اور سردی کا موسم اپنے پورے آب و تاب کے ساتھ آ چکا ہے. یہ بھی اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے کہ اس نے ہر طرح کے موسم رکھے ہیں. سردی کا بھی موسم رکھا ہے, گرمی کا بھی رکھا ہے, برسات کا بھی رکھا ہے, ویسے ہی جیسے اللہ تعالیٰ نے دن اور رات دونوں بنایا ہے, ویسے ہی جیسے اللہ تعالیٰ نے سورج اور چاند بنایا ہے, زمین اور آسمان بنایا ہے, تو اسی طرح سے سردی اور گرمی کا موسم بھی ہے. اس میں بڑی ساری حکمتیں ہیں, بڑی ساری مصلحتیں ہیں. آپ یہ سوچئے کہ اگر ہمیشہ گرمی ہی کا موسم رہتا یا ہمیشہ سردی ہی کا موسم رہتا تو انسان اکتا جاتا, بیزار ہو جاتا, گھبرا جاتا. اسی طریقے سے اگر ہمیشہ دن ہی رہتا یا ہمیشہ رات ہی رہتی, اندھیرا ہی رہتا, تو بھی آدمی اکتا جاتا اور اس کی بہت ساری ضرورتیں اور بہت ساری مصلحتیں پوری نہیں ہوتی. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن کے اندر فرمایا ہے کہ یقلب اللہ اللیل والنہار ان فی ذلک لعبرۃ لاولی الابصار. اللہ تعالیٰ دن اور رات کو پلٹتا رہتا ہے,
यानी दिन ले को ले जाता है, खत्म करता है, फिर रात ले आता है, फिर रात को ले जाता है, फिर दिन ले आता है, ऐसे ही इन दोनों को पलटता रहता है। इसमें अहले बसीरत के लिए बड़ी इबरतें हैं, बड़ी निशानियां हैं। एक जगह फरमाया कि कुल अरायतुम इन जअल अल्लाह अलैकुम अल-लैल सरमदन इला यौम अल-क़ियामा मन इलाहुन गैरुल्लाह यातीकुम बिज़ियाइन अफला तस्मऊन। ऐ नबी, आप इनसे पूछिए कि ये बताओ कि अगर अल्लाह ताला हमेशा हमेश के लिए क़यामत तक के लिए तुम्हारे लिए रात ही मुकरर कर देता, अगर हमेशा हमेश के लिए रात ही मुकरर कर देता, दिन ना होता, तो मन इलाहुन गैरुल्लाह यातीकुम बिज़ियाइन, अल्लाह के अलावा कौन सा माबूद ऐसा है जो तुमको रोशनी देता, क्या तुम सुनते नहीं? यानी अगर हमेशा हमेश के लिए अल्लाह ताला रात को मुसल्लत कर देता, तारीकी मुसल्लत कर देता, तो रोशनी कौन लाता? तुम्हारे माबूदों में से जिनको तुम पूछते हो, जिनको तुम पुकारते हो, किसी के अंदर इतनी ताकत है कि वो दिन का उजाला ले आए? फिर फरमाया कि कुल अरायतुम इन जअल अल्लाह अलैकुम अन-नहार सरमदन इला यौम अल-क़ियामा मन इलाहुन गैरुल्लाह यातीकुम बिलैलिन तस्कुनून फी अफला तुबसिरून। कैसे ये भी पूछिए उनसे कि अगर इसके बरक्स हो जाता और अगर अल्लाह ताला हमेशा हमेश के लिए क़यामत तक के लिए दिन ही को मुसल्लत कर देता, हमेशा दिन रहता, रात न रहती, तो अल्लाह के अलावा कौन सा माबूद है जो रात बनाता जिसमें तुम आराम करते? क्या तुम्हें ये सब चीज़ें दिखाई नहीं देती? وَمِن رَّحْمَتِهِ جَعَلَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ لِتَسْكُنُوا فِيهِ وَلِتَبْتَغُوا مِن فَضْلِهِ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ۔ پھر اللہ تعالیٰ خلاصے کے طور پر کہتا ہے کہ اللہ کی رحمت ہے کہ اس نے تمہارے لیے دن بھی بنایا، رات بھی بنائی۔ کس لیے؟ لِتَسْكُنُوا فِيهِ، رات بنایا تاکہ تم آرام کرو، وَلِتَبْتَغُوا مِن فَضْلِهِ دن بنایا تاکہ تم اللہ کا فضل تلاش کرو، کمائی کرو، محنت کرو، ولعلکم تشکرون اور اللہ کا شکر ادا کرو۔ بڑی مصلحتیں ہیں اللہ تعالیٰ کی اور انسان کی ضرورت ہے۔ تو اسی طریقے سے یہ جاڑے کا اور گرمی کا موسم بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو بھی پلٹتا رہتا ہے اور اس سے بھی انسان کی بہت ساری ضرورتیں پوری ہوتی ہیں۔ اس موقع پر ہمیں اللہ کی قدرت بھی یاد کرنی چاہیے اور اسی طرح سے اللہ کا شکر بھی ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کتنی سہولتیں دی، اللہ تعالیٰ نے ہمیں کتنی سہولتیں دی۔ گرمی کے موسم کے حساب سے ہمیں بہت ساری چیزیں مہیا ہوتی ہیں، جاڑے کے موسم کے حساب سے ہمیں اور دوسری چیزیں مہیا ہوتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وَالْأَنْعَامَ خَلَقَهَا لَكُمْ فِيهَا دِفْءٌ وَمَنَافِعُ مِنْهَا تَأْكُلُونَ۔ بہت ساری چیزیں اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا، تو چوپایوں کو بھی پیدا کیا اللہ تعالیٰ نے، جانوروں کو پیدا کیا، لَكُمْ فِيهَا دِفْءٌ، ان جانوروں سے تم گرم لباس حاصل کرتے، اور اس میں بہت سارے فوائد ہیں، اور ان جانوروں کو یہ تمہارے کھانے کے بھی کام آتے۔ تو لکم فیہا دفون کہا کہ اس سے گرمی حاصل کرنے کا سامان، یعنی جانوروں کے بالوں سے، ان کے روئیں سے، ان کے اون سے تم کپڑا بناتے ہو، اون بناتے ہو اور ان کو پہنتے ہو، اس سے گرمی حاصل کرتے ہو۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے بطور احسان کے فرمایا کہ وَلَنْعَامَ خَلَقَهَا لَكُمْ فِيهَا دِفْءٌ وَمَنَافِعُ مِنْهَا تَأْكُلُونَ۔ اسی طرح سے دوسری جگہ فرمایا کہ واللہ جعل لکم مما خلق ظلالا وجعل لکم من الجبال اکنانا وجعل لکم سرابیل تقیکم الحر وسرابیل تقیکم باسکم کذالک یتم نعمتہ علیکم لعلکم تسلمون۔ کہ اللہ تعالیٰ نے جو چیزیں پیدا کی ہیں ان چیزوں سے تمہارے لیے سایہ بنائے، درختوں سے، دیواروں سے سایہ حاصل کرتے ہیں۔ وَجَعَلَ لَكُم مِّنَ الْجِبَالِ أَكْنَانًا تمہارے لیے پہاڑوں کے اندر غار بنائے،
وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم باسكم, ऐसे ही अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए ऐसे कुर्ते बनाए जो तुम्हें गर्मी से बचाते हैं, और ऐसे कुर्ते भी बनाए जो तुम्हारी जंगों में काम आते हैं. जंग में लोहे के का लिबास और लोहे की टोपी पहन करके जाते हैं. तो यहां कहा कि वजअल लकुम सराबील तकीकुमुल हर, कि ऐसे कुर्ते जो तुम्हें गर्मी से बचाते हैं. यहां सिर्फ गर्मी का तज़किरा किया, जाहिर बात है कि लिबास गर्मी से भी बचाता है और लिबास ठंडक से भी बचाता है. अब जब गर्मी का तज़किरा कर दिया तो ठंडक भी समझिए कि उसके अंदर दाखिल है, क्योंकि उससे ज्यादा जरूरत होती है लिबास की, गर्मी से कहीं ज्यादा लिबास की जरूरत होती है ठंडक में. कहता है कि कदा लेकर युतिम नियामत अबू अलैकुम लअल्लकुम तुस्लिमून, अल्लाह ताला ऐसे ही अपनी नियमत कामिला तुमको देता है ताकि तुम उसकी फरमाबरदार बन जाओ. मेरे भाइयों, जाड़े के मौसम के ताल्लुक से कुछ खास अहकाम, खास तौर से तहारत और वजू और गुस्ल के, जिन्हें हर मुसलमान को जानना चाहिए. जाड़े के मौसम में बार बार वजू करने में तरद्दुद होता है इंसान को, और खास तौर से अगर पानी ठंडा हो और पानी गर्म करने का इंतजाम न हो तो इंसान को मशक्कत होती है. तो इस मौके पर हमें मालूम होना चाहिए कि एक वजू से कई नमाजें पढ़ी जा सकती हैं. यह कोई जरूरी नहीं है कि पांच वक्त की नमाज है तो पांच वक्त हम वजू करें. मसलन जोहर का वजू किया हमने और असर तक वजू बाकी है, तो जोहर की नमाज से असर का वजू, जोहर के वजू से असर की नमाज पढ़ सकते हैं, या असर का वजू है और मगरिब का वक्त हो गया, मगरिब की नमाज उससे पढ़ सकते हैं. थोड़ा सा इंसान चौकन्ना रहे कि इस बीच में उससे उसने उसका वजू टूटा तो नहीं, उसने इस्तिंजा तो नहीं किया, उससे हवा तो नहीं खारिज हुई, या कोई ऐसा काम जिससे वजू टूटा हो, तो बिना तरद्दुद इंसान एक वजू से कई नमाजें पढ़ सकता है. इसमें उसको कोई हर्ज नहीं महसूस करना चाहिए. इसी तरीके से मोजों पर मसह करने का मामला है. जाड़े के मौसम में पैर धुलने के बजाय वजू करते वक्त मोजों पर मसह किया जा सकता है, लेकिन उसके कुछ शरायत, वो शरायत जानना चाहिए और उसी के मुताबिक करना चाहिए. सबसे पहली शर्त मोजों पर मसह के लिए ये है कि मोजा जो है बावजू हालत में पहना गया, मोजा जो है बावजू हालत में पहना गया, यानी वजू करने के बाद, यानी जरूरी नहीं कि वजू करने के बाद फौरन ही आदमी पहने. वजू किया, उसके बाद नमाज पढ़ी, नमाज पढ़ने के बाद जब तक वजू बाकी है तो उसके पहले पहले ही वो मोजा पहन ले पैर में, तो उसके बाद जब वो वजू करेगा तो उस मोजे पर मसह करेगा. और ये कब तक करेगा? मुकीम आदमी के लिए एक दिन और एक रात, और मुसाफिर के लिए तीन दिन और तीन रात का वक्त मुतय्यन. इन्हें अगर आदमी घर पर है, सफर में नहीं है, तो 24 घंटे तक उस मोजे पर मसह कर सकता है, और अगर सफर में है तो 72 घंटे तक उसको इजाजत है, क्योंकि सफर में ज्यादा रुखसत होती है. लेकिन ये 24 घंटा और ये 72 घंटा जोड़ा कहां से जाएगा? जिस वक्त मोजा पहना गया वहां से नहीं जोड़ा जाएगा, बल्कि मोजा पहनने के बाद जब आपका वजू टूट गया, और वजू टूटने के बाद जब पहली मर्तबा आपने वजू करके मसह किया, तो वहां से 24 घंटा जोड़ा जाएगा. पहली मर्तबा जब उस पर मसह करेंगे मोजे पर, तो वहां से 24 घंटा जोड़ा गया. मिसाल के तौर पर आपने फजर के वक्त वजू किया और मोजा पहन लिया, फिर उसके बाद जोहर का जब वक्त आया तो आपने जोहर का वजू किया और उस वजू के करते वक्त मोजे पर मसह किया, तो ये पहला मसह हुआ आपका. अब यहां से 24 घंटा जोड़ा जाएगा. अगले दिन जोहर के पहले पहले तक आप वजू जितनी बार करेंगे, अगर बीच में मोजा निकाला नहीं है
तो उस पर मसह कर सकते हैं। तो पहली मर्तबा जो जब मसह करेंगे वजू टूटने के बाद, वहां से उसको 24 घंटा या 72 घंटा अगर मुसाफिर है तो उसको जोड़ा जाएगा। हर तरह के मोजे पर मसह किया जा सकता है, चाहे वो चमड़े का मोजा हो, ऊन का हो, नाइलन का हो, सूत का हो, किसी भी तरह का जिसको मोजा कहा जाता है उस पर मसह किया जा सकता है, इसमें कोई हर्ज की बात नहीं है। बाद लोग सिर्फ चमड़े की कैद लगाते हैं कि चमड़े की मोजे ही पर, हालांकि ऐसा कुछ है नहीं। अलबत्ते ये है कि मोजा ऐसा होना चाहिए कि जो पैर के दोनों तरफ हड्डियां हैं, एड़ी के पास जो हड्डियां हैं, तो वो हड्डियां वो ढकी रहे मोजे की वजह से। इस वक्त मार्केट में ऐसे मोजे भी आते हैं, आप देखते होंगे कि बहुत से लोग पहने रहते हैं कि सिर्फ एड़ी एक दो अंगुल वो ढकी रहती है और जो हड्डियां हैं दोनों तरफ की वो हड्डियां खुली रहती हैं। ऐसे मोजे पर मसह करना जायज नहीं है। ऐसा मोजा हो जो थोड़ा ऊपर तक चढ़ा हुआ, जिस तरीके से हम वजू करते हैं तो ऊपर तक पैर धुलते हैं, उन दोनों हड्डियों को भी उसमें शामिल करते हैं, थोड़ा सा पिडली का हिस्सा भी धुलते हैं, तो इसी तरीके से ऐसा मोजा जो कुछ ऊपर तक हो, यानी खास तौर से वो दोनों हड्डियां और एड़ी पूरी ढकी हुई हो, तो उस मोजे पर मसह करें। मसह करने का तरीका भी आप जानते हैं कि भीगी हुई उंगलियों को पैर के उंगलियों के पास से शुरू करेंगे, उसको गुजारेंगे भीगी हुई उंगलियों को, हाथ की भीगी हुई उंगलियों को पैर की उंगलियों के पास से गुजारेंगे और थोड़ा ऊपर तक ले जाएंगे पिडली का कुछ हिस्सा, जिस तरह से पैर धुलते वक्त थोड़ा ऊपर तक धुलते हैं, तो वहां से तर हाथ को वहां तक गुजारेंगे। ये सिर्फ ऊपर के हिस्से पर मसह किया जाएगा, न दाएं बाएं करना है, न नीचे के हिस्से पर करना है, और ये भी एक मर्तबा करना है, दो मर्तबा तीन मर्तबा नहीं करना। जिस हाथ से आप चाहें मसह करना चाहें, दाहिने पैर पर दाहिने हाथ से, बाएं पैर पर बाएं हाथ से, या एक ही पैर से दोनों, एक ही हाथ से दोनों पैर करें, इसमें कोई कैद कोई पाबंदी नहीं। तो ये मसह के ताल्लुक से, मोजों पर मसह के ताल्लुक से है। हाँ, अगर आदमी चाहे हर मर्तबा हर वजू के वक्त अगर वो धुलना चाहे पर, तो धुल सकता है, उसमें भी कोई, यानी जरूरी नहीं है कि मसह ही करे, इसमें भी कोई पाबंदी नहीं। इसी तरह से ये भी जरूरी नहीं है कि सिर्फ जाड़े के मौसम ही में मोजे पर मसह किया जाएगा, गर्मी के मौसम में भी अगर कोई मोजा पहनता है और उस पर मसह करना चाहता है तो बिल्कुल कर सकता है, उसका मौसम से कोई ताल्लुक नहीं। असल मामला यह कि मोजा हो और पाकी की हालत में, यानी बावजू हालत में पहना गया। एक मसला तयम्मुम का आता है कि तयम्मुम किया जाता है, यानी पाक मिट्टी पर दोनों हाथ की हथेलियों को रख करके उन हथेलियों को फिर चेहरे पर एक मर्तबा मसह करते हैं, गुजारते हैं, और हाथ हथेली के ऊपरी हिस्से पर एक मर्तबा गुजारते हैं, इस हिस्से पर, यही तयम्मुम है, एक मर्तबा चेहरे पर और एक मर्तबा हथेली के ऊपरी हिस्से पर मसह करते हैं, इसी को तयम्मुम किया है कहा जाता है। ये तयम्मुम गुस्ल के कायम मुकाम भी होता है और वजू के कायम मुकाम भी होता है। अगर गुस्ल वाजिब है किसी के ऊपर तो कुछ जो शरायत हैं उसके, उन शरायत के साथ वो तयम्मुम कर सकता है, और वजू की ज़रूरत है तो वजू की जगह पर तयम्मुम कर सकता है। तयम्मुम वही आदमी करेगा या तो जिसको पानी सिरे से न मिले, ऐसी जगह है जहां पानी नहीं है, कहीं नहीं पानी उसके आसपास, कहीं करीब दूर में कहीं पानी का नामो निशान नहीं है, मसलन किसी जगह वो है और अल्लाह न करे वो किसी जगह बंद कर दिया गया, वहां कोई चीज नहीं है, वहां से निकल नहीं सकता, पानी तक वो पहुंच नहीं सकता, तो वो तयम्मुम करेगा। या पानी है, पानी करीब में है कहीं, लेकिन उसके बीच में कोई ऐसी चीज हायल है कि वहां तक जा नहीं सकता वो, तो एक तो यह कि पानी न मिलने पर तयम्मुम है, और दूसरे कि पानी है
मगर पानी के इस्तेमाल से उसको कोई सख्त बीमारी लाहिक होने का खदशा है। अगर वो पानी इस्तेमाल करता है, ठंडा पानी, नॉर्मल पानी भी अगर वो इस्तेमाल करता है, तो मसलन वो बीमार है या ये कि सख्त सर्दी का मौसम है और वो अगर पानी ठंडा इस्तेमाल कर ले, उससे गुस्ल कर ले, तो यानी करीब करीब ये यकीनी है कि उसको कोई खतरनाक बीमारी लाहिक हो सकती है। तो ऐसी सूरत में तैमम करें। सिर्फ ये नहीं कि ठंडक लग रही है तो ले आओ तैमम कर लें, ठंडा मौसम है बजाय गुस्ल करने के तयमुम कर लें, बजाय वजू करने के तयमुम कर लें, ऐसी बात नहीं। सख्त मजबूरी की हालत में ही, यानी पानी होते हुए सर्दी का मौसम है, किसी मैदान में इंसान है जहाँ सर्दी ही है और पानी गर्म करने का कोई उसके पास इंतज़ाम नहीं है, तो वो तयमुम करेगा, चाहे गुस्ल की जगह पर करना हो, चाहे वजू की जगह पर करना हो। अब अल्हम्दुलिल्लाह अगर घरों के अंदर हैं तो हर तरह के इंतज़ाम है पानी गर्म करने के, और इंसान अपने घर में गैस पर, लकड़ी पर, कोयले पर किसी भी तरीके से आसानी से गर्म कर सकता है। इसी तरह से मेरे भाइयों, एक हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अला अदुल्लुकुम अला मा यमहुल्लाहु बिल खताया, कि क्या मैं तुमको एक ऐसी चीज़ न बताऊं जिसके जरिए अल्लाह ताला गुनाहों को माफ़ करता है, व यरफ़ु बिह दरजात, और दरजात बुलंद करता है। लोगों ने कहा कि अल्लाह के रसूल ज़रूर बताइए, आपने कहा तीन चीज़ बताएं, उसमें से सबसे पहली चीज़ ये है कि इस बागुल वजू है अलल मकारे, कि मशक्क़त के बावजूद मुकम्मल तौर से वजू करना, ये एक ऐसी चीज़ है कि इसके ज़रिए अल्लाह ताला गुनाह माफ़ करता है और दरजात बुलंद करता है। वजू तो करना है हर हाल में, लेकिन सर्दी का मौसम है या इंसान को कोई तकलीफ है, जिस्मानी तकलीफ है, जिसकी वजह से वजू करने में उसको मशक्क़त हो रही है, तकलीफ हो रही है, लेकिन उस मशक्क़त और तकलीफ के बावजूद वो मुकम्मल तौर से वजू करता है। किसी तरह का ये नहीं कि जल्दी जल्दी या नागवारी के साथ वजू करे, नहीं, बिल्कुल खुशतबई के साथ और मुकम्मल वजू करता है, तो ये समझिए कि उसके लिए अलग से अजर सवाब का सबब बनता है। इसी तरह से मेरे भाइयों, सर्दी के इस मौसम में हमें अल्लाह की नेमत याद करना चाहिए कि अल्लाह ताला ने हमें पहनने के लिए, ओढ़ने के लिए और सोने के लिए जितने भी जो वसाइल हैं गर्मी हासिल करने के, सब हमें अता किए। अल्लाह के कितने बंदे ऐसे हैं जिनको इस सर्दी का मौसम गुजारने के लिए बड़ी मशक्क़त उठानी पड़ती है, जिनके पास पहनने के लिए कपड़े नहीं, ओढ़ने के लिए कंबल और लिहाफ नहीं, और सोने के लिए ज़मीन पर बिछाने के लिए गद्दे नहीं, कोई ऐसी चीज़ उनको मैसर नहीं। तो हम अल्लाह का शुक्र भी अदा करें कि अल्लाह ताला ने हमको इतनी सारी चीज़ें दी। जब हम गर्म गद्दे पर सोते हैं, ऊपर से लिहाफ ओढ़ते हैं, कमरे के सारे दरवाजे और खिड़कियां बंद किए रहते हैं, तो उस मौके पर हमें सोचना चाहिए कि अल्लाह के कितने बंदे ऐसे हैं जिन्हें ये सब कुछ मैसर नहीं। वो ठंडी हवाएं खाते हैं रात भर, और न जाने कैसे वो और उनके बाल बच्चे रात गुजारते हैं। ऐसे लोगों का ख्याल रखना चाहिए, ऐसे लोगों तक गर्म कपड़े और जो दूसरे साजो सामान हैं उन्हें पहुँचाना चाहिए। ये अल्लाह का शुक्र अदा करने का एक तरीका है। इसी तरीके से मेरे भाइयों, इस सर्दी के मौसम में हमारे असलाफ बहुत खुश होते थे कि लंबी रात होती है, दिन छोटा होता है, रात लंबी होती है तो वो कहते थे कि इसमें ज़्यादा तहज्जुद पढ़ने का ज़्यादा मौका रहता है, दिन छोटा होता है आसानी से रोज़ा रखा जा सकता है, तो वो कसरत से इस मौके को गनीमत समझते थे और कसरत से रोज़ा रखते थे इस मौसम में, और रात को तहज्जुद के लिए ज़्यादा वक्त देते थे। आज हमारा हाल यह है कि इतनी लंबी रात होने के बावजूद भी हमारी फजर की नमाज छूट जाती है, कज़ा हो जाती है, लेकिन हमारे असलाफ का मामला इसके बरक्स होता था। इन तमाम नाहिये से हमें गौर करना चाहिए, अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह ताला ने हमें इतनी सारी नेमतों से नवाजा है, तो हम उसकी नेमतों का शुक्र अदा करें और उसके उसने जो जिम्मेदारियां हमें दी हैं उन जिम्मेदारियों को पूरी करने की कोशिश करें। अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक अता फरमाए। आमीन। व आखिर दावाना
أن الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. جاڑے کے موسم کے تعلق سے ایک چیز اور یاد رکھنی چاہیے کہ رات میں کمرے میں گھر میں کوئی جلتی ہوئی آگ چھوڑ کر کے نہیں سونا چاہیے، اس سے منع کیا گیا ہے حدیثوں کے اندر، اور اس کا اہتمام نہ کرنے کی وجہ سے بڑے حادثے بھی ہوتے رہتے ہیں. ایک مرتبہ مدینے کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں رات میں ایک گھر میں آگ لگ گئی، جب آپ کو پتہ چلا تو آپ نے فرمایا کہ ان ھذہ النار انما ھی عدو لکم فاذا نمتم فاطفئوھا عنکم، کہ یہ آگ تمہاری دشمن ہے، جب تم سونے لگو تو آگ بجھا دیا کرو، جب تم سونے لگو تو آگ بجھا دیا کرو. تو گھر میں جلتی ہوئی آگ چھوڑ کر کے سونے سے منع کیا گیا ہے. سردی کے موسم میں بہت سارے لوگ گھروں کے اندر کوئلہ، لکڑی یا اور کوئی چیز جلائے رہتے ہیں اور بسا اوقات ویسے ہی چھوڑ کر کے سو جاتے ہیں، اس سے بڑے حادثے ہوتے رہتے ہیں. ہمارے یہاں بھی دو دہائی پہلے کی بات ہے کہ ایسے ہی آگ جلا کر کے ایک گھر میں، ایک پریوار میں چار لوگ ایک کمرے میں سوئے ہوئے تھے اور ویسے ہی جلتی ہوئی آگ چھوڑ کر کے سو گئے. صبح کوئی اٹھا نہیں، کمرے میں جا کر کے دیکھا گیا تو معلوم ہوا کہ چار کے چاروں لوگ فوت ہو چکے ہیں. ایک گھر میں سے چار جنازہ ایک وقت نکلا تھا. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آج سے 1400 سال پہلے امت کو بتلا دیا تھا کہ گھر میں جلتی ہوئی آگ چھوڑ کر کے نہیں سونا چاہیے. وہ آگ کسی بھی شکل میں ہو، موم بتی ہو، یہاں تک کہ یہ جو اگربتی ہوتی ہے مچھر والی، اس سے بھی حادثے ہو چکے ہیں. یہ بھی کہیں اڑ کر کے پہنچ جاتی ہے، آدمی سویا ہے نہیں دیکھ رہا ہے، کہیں گر گئی، کہیں اڑ کر کے پہنچ گئی کوئی چنگاری اس کی، اور اس نے کسی کپڑے میں، کسی کاغذ میں جگہ بنا لی اور اس سے پھر پورے کمرے میں آگ لگ گئی. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حکم ہمیں یاد رکھنا چاہیے اور اس طرح کی چیزوں سے پرہیز کرنا چاہیے. اللہ تعالی ہمیں ہر طرح کے شر سے محفوظ رکھے. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واحذر الكفرة والملاحدة والمبتدعة والمشركين. اللهم الف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا وانصرنا على عدوك وعدونا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.